हेलो दोस्तों, क्रिएटिव क्लास में मैं सारिका आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, क्या आप सभी के घर में फ्रिज है और होगा भी, ज़रूर होगा। तो अगर आपके घर में है तो आज मैं आप सबके सामने ये वीडियो लेके आई हूँ। तो मैं आप सभी को ये बताऊंगी इस वीडियो के माध्यम से कि हमें फ्रिज को कैसे यूज़ करना है और हमें फ्रिज को कैसे क्लीन करना है। सबसे ज़रूरी चीज़ है कब क्लीन करना है और हम फ्रिज को क्लीन करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है, फ्रिज में कौन सी चीज़ें रखनी है और कौन सी चीज़ें नहीं रखनी है। और जब भी हमें कोई चीज़ रखनी है तो उन्हें इस तरीके से रखें ताकि हम उसे लंबे टाइम तक रख सकें। इन सब चीज़ों को मैं बताऊंगी और खास टिप्स भी मैं बताऊंगी अपने वीडियो में इन सब चीज़ों के साथ में। तो आप इन वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको सारे टिप्स भी मिल सके कि हमें कैसे फ्रिज को क्लीन करना है और इसे कैसे हमें यूज़ करना है ताकि हमारा फ्रिज अच्छी तरीके से वर्क करे। तो आप इसे ज़रूर देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मुझे लाइक करके सपोर्ट करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन अगर आप नए हैं तो उसे हिट करिए जिससे कि आने वाले अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले शुरू करेंगे क्लीनिंग करना कि हमें फ्रिज को कैसे क्लीन करना है वो मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए हमारा डीफ्रॉस्ट बटन है, इसे हम सप्ताह में 3 दिनों के बीच में इसे क्लिक जरूर करना है ताकि जो भी हमारा फ्रीजर में जो बर्फ जम जाते हैं उसे हमें डीफ्रॉस्ट करना होता है। इससे क्या होगा, हम जब भी डीफ्रॉस्ट करते हैं तो हमारा जो फ्रिज के अंदर जो बर्फ जम जाता है फ्रीजर के अंदर वो बहुत ही जल्दी डीफ्रॉस्ट हो जाएगा और हमारा जो फ्रिज है वो सही तरीके से काम करेगा। और ये हमें डीफ्रॉस्ट जरूर करना चाहिए हर 3 दिन के भीतर। और ये देखिए हमारा फ्रिज कितना गंदा पड़ा है, इसे हम क्लीन करेंगे बिना किसी केमिकल के यूज़ किए हुए। हमें इसे क्लीन करना है। आप देखिए कि इसे कैसे क्लीन करना है। तो सबसे पहले हम मेन स्विच बंद करेंगे और जो प्लग है उसे बाहर निकालेंगे। हमारा फ्रिज भी डीफ्रॉस्ट हो गया है, बर्फ सारे पिघल गए। तो फ्रिज को क्लीन करने के लिए हमें कैसे कपड़े का यूज़ करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आप कोई सा भी माइक्रोफाइबर कपड़ा ले सकते हैं जिसमें रेशे कम निकलते हों, वैसे ले सकते हैं। ये मैंने पुराना टॉवेल लिया हुआ है और उसी से मैं साफ करूंगी अपने फ्रिज को। तो ये देखिए सारे बर्फ पिघल गए हैं फ्रीजर से। और अगर आपका फ्रीजर पूरी तरीके से ग्लेशियर बन गया है तो आप गर्म पानी का यूज़ कर सकते हैं उसे पिघलाने में। आप गर्म पानी डाल सकते हैं या फिर जो हमारी बर्फ जमाने वाली ट्रे होती है उसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल के आप इसमें रख सकते हैं जिससे कि जल्दी ही बर्फ पिघल जाएगी और हमारा फ्रिज क्लीन हो जाएगा। या फिर आप आधे घंटे पहले डीफ्रॉस्ट करके छोड़ सकते हैं। और ये देखिए अब हम क्लीन करना शुरू करेंगे। ये सारे स्टैंड निकाल लेते हैं। ये हम इजीली इन सारे स्टैंड को निकाल लेते हैं। और ये हमारा टफन ग्लास स्टैंड है तो इसे हम इजीली निकाल सकते हैं। ये देखिए हम इसे निकाल लेते हैं और उसके बाद हम इसे निकाल के क्लीन करेंगे। अगर आप नहीं निकालना चाहते हैं, ज़्यादा गंदा नहीं है, तो इसमें लगे लगे भी साफ कर सकते हैं। यूटिलिटी बास्केट्स को भी हम निकाल लेंगे। ये देखिए इन्हें भी हम क्लीन करेंगे। ये देखिए हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं गाइस। और इन्हें भी हम क्लीन कर लेंगे निकाल के। ये देखिए हम इसे तो हमने ये सारे बास्केट्स को निकाल लिए हैं, ये देखिए। और सारे स्टैंड्स भी निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। और ये जो हमारा फ्रेश जोन है वो भी हम इसे निकालेंगे। इस फ्रेश जोन में जो ट्रे होती है उसमें हमारे बर्फ का पानी पिघल के आता है, उसे भी हम निकाल के क्लीन कर सकते हैं। तो ये भी हम निकाल लेते हैं और इन्हें भी वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे स्टैंड निकाल लिए हुए हैं और हम इन्हें क्लीन करने के लिए ये देखिए हम विनेगर का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप किचन जेल का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप बेकिंग पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास टफन ग्लास है तो आप इसे ठंडे पानी से ही धोइए, लेकिन अगर आपके पास लोहे का स्टैंड है तो आप उसे गर्म पानी से धो सकते हैं। हम यहाँ पे सॉफ्ट स्पंज का यूज़ करेंगे। किसी भी तरीके का लोहे का स्क्रबर यूज़ नहीं करना है, नहीं तो इस पर स्ट्रेचेज आ जाएंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे किचन जेल लिया हुआ है, इससे हम ये सारे स्टैंड को अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। जितने भी दाग हैं उन्हें हम रिमूव कर लेंगे। ये देखिए अगर आप स्टैंड को बिना निकाले साफ कर रहे हैं तो आप बेकिंग पाउडर का यूज़ कर सकते हैं उसे क्लीन करने में। या फिर अगर आपके फ्रिज से बदबू आ रही है तो आप विनेगर जरूर यूज़ करें। वाइट विनेगर का आप यूज़ कर सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है,
बहुत सस्ते में आपको मिल जाएगा और वो आप इजीली इसे क्लीन कर सकते हैं। और अब आप फ्रिज से जो भी बदबू आ रही हो, स्मेल आ रही हो, वो सब दूर हो जाएगी। तो ये देखिए हमने सारे स्टैंड को भी क्लीन कर लिया है और जो बास्केट भी हमने निकाले थे उन सभी को हम इसी स्क्रबर से स्मूथली से क्लीन कर लिया है हमने, ये देखिए। और अब हम इन्हें वॉश कर लेंगे। ये देखिए जहाँ पर हमारे स्क्रबर नहीं पहुंच पाते हैं वहां आप ब्रश का यूज कर सकते हैं। कोई भी सॉफ्ट ब्रिसल वाले ब्रश आप यूज कर सकते हैं और उनसे आप क्लीन कर सकते हैं जो भी, जहाँ भी हमारे ये स्क्रबर नहीं पहुंच रहे हैं वहां पे। हमारा स्पंज अगर नहीं पहुंच पा रहा हो तो वहां आप ब्रश का यूज जरूर करें। ये देखिए हमारा लगभग अच्छी तरीके से क्लीन हो गया है और हम इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे। अगर आपका ग्लास का नहीं है स्टैंड, लोहे का है, तो आप वहाँ गर्म पानी यूज कर सकते हैं। बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, गुनगुना पानी आप यूज करें इसे क्लीन करने के लिए, तो ये इजीली क्लीन हो जाएगा। और इसके ऊपर जो भी दाग और रहेंगे वो जमे हुए, वो सब क्लीन हो जाएंगे। तो इसे हम वॉश कर लेते हैं ठंडे पानी से और वॉश करके हम इसे पोंछ लेते हैं सूखे कपड़े से। फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसे। और जो फ्रीजर के नीचे फ्रेश जोन होता है वहाँ एक ट्रे होती है, उसे भी हम उसी तरीके से क्लीन करेंगे जैसे हमने स्टैंड को क्लीन किया है। उसी सॉफ्ट स्पंज से हम उसे क्लीन कर लेंगे। ये देखिए गाइस, इसे भी हम क्लीन कर लेंगे और ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे। इसमें जो भी हमारे दाग रह जाते हैं वो सब क्लीन हो जाते हैं इजीली। ये देखिए गाइस, बहुत ज़्यादा आपको जोर से नहीं इसे रगड़ना है, स्ट्रेचेस नहीं लाने इसके ऊपर, आपको धीरे धीरे ही स्मूथली इसे रब करना है जिससे कि इजीली क्लीन हो जाते हैं। तो इसे हम क्लीन कर लेते हैं, ठंडे पानी से वॉश कर लेते हैं। तो ये देखिए अब हमने लिया हुआ है 1 बड़े चम्मच जितना बेकिंग पाउडर, यानी कि खाने का सोडा। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग 2 टेबलस्पून जितना पानी। मैंने 2 बड़े चम्मच जितना पानी लिया हुआ है। आप अगर आपके फ्रिज से स्मेल आ रही हो तो मैंने बताया आप विनेगर का यूज़ कर सकते हैं पानी की जगह पे। तो यहाँ पे मैंने पानी डाला है और इन्हें मिक्स कर लिया है। और इसके बाद हम इसमें कपड़े को भिगो लेंगे। जो भी हमारे पास माइक्रोफाइबर क्लॉथ होगा या फिर आपके पास जो भी टॉवेल होगा उससे आप क्लीन कर लें, जिसमें रेसे कम हो या रेसे ना हो, ऐसे कपड़े का यूज़ करें। उससे हम भिगोकर फ्रिज को पहले साफ कर लेते हैं और इजीली फ्रिज हमारा क्लीन हो जाता है। आप देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे कैसे क्लीन करना है। तो ये देखिए गाइस, मैंने कपड़े को भिगो लिया है बेकिंग पाउडर वाले पानी में और उससे हम क्लीन करेंगे पूरे फ्रिज को, फ्रीजर सहित हम साफ करेंगे और इसे जितने स्टेन्स होते हैं सारे रिमूव हो जाएंगे, आप देख सकते हैं। और अगर आपके फ्रिज से खट्टे दही का स्मेल आ रहा हो तो आप 1 कटोरी में खाने का चूना रख देंगे और जो भी खट्टा दही है उसे बाहर निकाल देंगे, तो आपकी जो फ्रिज से खट्टे दही का स्मेल आ रहा होगा वो दूर हो जाएगा। और जब भी आपके फ्रिज से बदबू आए तो खाने के सोडे से ही आप किसी कपड़े को भिगो के उससे पोंछ सकते हैं और 8-10 मिनट के लिए फ्रिज को खुला छोड़ दें। फ्रिज बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। तो ये देखिए हमने इसे अच्छी तरीके से पोंछ लिया है और इसी तरीके से हम पोंछ लेंगे कपड़े को भिगो के। और ये प्रोसेस हम 2 बार करेंगे जिससे कि जो भी जिद्दी स्टेन हो वो सब रिमूव हो जाएंगे और हमारा फ्रिज बिल्कुल नए जैसा चमकता हुआ दिखेगा आपको, बिल्कुल फ्रेश। आपको सप्ताह में लगभग 2 बार तो फ्रिज को क्लीन करना ही चाहिए, लेकिन अगर आप नहीं कर पाते हैं तो सप्ताह में 1 बार तो कर ही देना चाहिए फ्रिज को क्लीन, जिससे कि सारे खाने फ्रेश रहते हैं। तो ये देखिए गाइस, मैंने अच्छी तरीके से पोंछ लिया है और लगभग जो भी जिद्दी स्टेन्स हैं वो साफ हो गए हैं। बट एक बार और हम इस प्रोसेस को करेंगे जिससे कि जो भी बचे दाग है वो सब रिमूव हो जाए और हमारा फ्रिज बिल्कुल चमकता हुआ फ्रेश हो जाए। तो इसे हम क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हैं जो भी जिद्दी स्टेन्स है वो रिमूव हो गए। और इसी तरीके से हम जो डोर साइड में भी हैं उन्हें भी हम क्लीन कर लेंगे, कपड़े से पोंछ लेंगे। और ये देखिए, और इसके बाद मैं आपको बताती हूँ, अगर हम लंबे समय के लिए बाहर जाना हो आपको, तो 1 दिन पहले आपको फ्रिज का सामान बाहर निकाल लेना चाहिए और फ्रिज को लगभग आधे घंटे के लिए खुला छोड़ देना चाहिए। उसे डिफ्रॉस्ट भी कर दें और उसके बाद फ्रिज में 8 से 10 कोयले के टुकड़े रख दें। आप जब
बाहर से आएंगे, जब भी आपको बाहर जाना हो लंबी टूर पे, तो आप जब भी वापस आएंगे तो आपका फ्रिज बिल्कुल फ्रेश रहेगा और स्मेल भी बिल्कुल नहीं आएगा। और सबसे अनोखा टिप मैं आपको बताऊंगी, सबसे इजी टिप जो बहुत ही ज़्यादा आसान है और आप घर में बिना किसी खर्चे के कर सकते हैं फ्रिज के स्मेल को भगाने के लिए। तो ये देखिए, हमने फ्रिज के डोर में भी बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो ये देखिए गाइस, हम दोबारा से दूसरे कपड़े से हम इसे वापस से क्लीन करेंगे बेकिंग पाउडर वाले पानी से। तो इन्हें हम वापस से पोंछ लेते हैं। आप देख सकते हैं इन्हें हम क्लीन कर रहे हैं, जो भी बचे हुए दाग थे उन्हें रिमूव करने के लिए। तो मैं आपको टिप बता रही थी कि हम कैसे इजी, बहुत ही आसान और बिल्कुल सस्ती चीज़ों से हम अपने फ्रिज का स्मेल को दूर कर सकते हैं। वो गाइस है संतरे का छिलका। आप संतरे के छिलके को ऐसे ही फेंक देते हैं, बट आप उसे यूज करना सीखिए कि हम उसे कैसे यूज करें। तो गाइस, आप उस छिलके को किसी भी बर्तन में भर के रख दें और उसे फ्रिज में रख दें। आप यकीन नहीं करेंगे कि फ्रिज से स्मेल ऐसे दूर हो जाएगी, बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी। जो भी फ्रिज से स्मेल आ रही होगी किसी भी चीज के गिर जाने की, जैसे हमारा कुछ भी दूध गिर जाता है या फिर जो भी गिर जाते हैं, सब्जियां हमारी खराब हो जाती हैं, उसकी जो भी स्मेल होगी वो फटाफट से रिमूव हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो आप उससे रिमूव कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो ये देखिए, हमारा फ्रिज लगभग क्लीन हो गया है और अब हम इसे सूखे कपड़े से पोंछ लेते हैं। जो भी हमने इसे सारे स्टेन क्लीन कर लिए हैं। और ये देखिए गाइस, अगर आपकी फ्रिज में बहुत ज्यादा जिद्दी दाग हो, जो पुराने दाग हो, तो आप स्क्रबर की मदद ले सकते हैं और उसमें थोड़ा सा आप जेल ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल जो माइल्ड जेल हो और उसमें स्मेल बिल्कुल भी नहीं हो, वैसा जेल आप यूज करें फ्रिज को क्लीन करने के लिए। किसी भी एकदम जिसमें बहुत ज्यादा स्मेल हो और बहुत ज्यादा केमिकल हो, वैसे जेल आप फ्रिज के लिए बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। और आपको अच्छी तरीके से फ्रिज को बहुत ही हल्के हाथों से मलना है, आपको बिल्कुल भी तेज रब नहीं करना है। तो ये देखिए गाइस, अब हम सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे अपनी जो फ्रिज को, जो हमने डबल प्रोसेस किया था बेकिंग पाउडर से पोंछने का। तो अब हम सूखे कपड़े से पोंछ लेते हैं, क्योंकि सूखे कपड़े से पोंछना बहुत ज़रूरी है। जो भी हमारा जो गीला रह जाता है फ्रिज के अंदर, वो सारी चीज़ें हमें सुखाना बहुत ज़रूरी है। तो इससे हम सूखे कपड़े से पोंछ लेते हैं। ये देखिए गाइस, हम इसे पोंछ लेते हैं, चारों तरफ हम इसे सूखे कपड़े से ही पोंछेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे सूखे कपड़े से पोंछ लिया है और आप देख सकते हैं हमारा फ्रिज कितना गंदा था और अभी कितना चमक रहा है। बिल्कुल बेकिंग पाउडर की यूज से, बिल्कुल भी मैंने कोई केमिकल यूज नहीं करा है। आप देख सकते हैं ये कितना क्लीन हो गया है, बिल्कुल चमक रहा है। और इसे हम 8 से 10 मिनट के लिए या फिर आधे घंटे के लिए इसे खुला छोड़ देंगे। और आप चाहे तो फैन ऑन कर दें, जिससे कि जो भी इसमें गीलापन रह गया हो वो अच्छी तरीके से सूख जाए। और ये देखिए, और उसके बाद हम इसमें जो भी स्टैंड हमने जो लगाए थे, धो के रखे हुए थे, उन्हें भी हम सुखा लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, मैंने आधे घंटे तक फ्रिज को खुला छोड़ दिया था, हमारा फ्रिज बिल्कुल अच्छी तरीके से सूख गया है। तो ये देखिए, बिल्कुल भी चिकनाई नहीं रह गई है, अच्छी तरीके से ये सूख गया है, ड्राई हो गया है बहुत ही अच्छी तरीके से। तो अब हमने जो भी स्टैंड इसमें से निकाले थे, जो भी हमने बास्केट्स को निकाला था, वो सब इसमें फिक्स कर देना है। और उन्हें भी हम सुखा लिया है, उसे भी पोंछ लिया है मैंने सूखे कपड़े से। तो ये देखिए गाइस, ये हमने बाहर की फ्रिज को साफ करने के लिए स्क्रबर का यूज किया है। आप इसमें भी बेकिंग पाउडर यूज कर सकते हैं इसे क्लीन करने के लिए, बहुत इजीली क्लीन हो जाता है, उसके लिए कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है। अगर आपका फ्रिज गंदा नहीं है ज्यादा, तो आप उसे बेकिंग पाउडर के कपड़े में भिगो के बाहर से भी उसी तरीके से पोंछ लें, जिससे कि ये बहुत ही ज्यादा अच्छी तरीके से चमकने लगेगा नए की तरह। तो अगर आपका फ्रिज बहुत ज्यादा गंदा हो गया है तो आप जेल का यूज कर सकते हैं, माइल्ड जेल यूज करें। आप कोई सा भी जेल नहीं यूज करना है आपको। तो ये देखिए, अब हम गीले कपड़े से पोंछ लेंगे, बेकिंग पाउडर वाले कपड़े से। और ये देखिए गाइस, सिर्फ एक ही बार पोंछने पे ये कितना मिरर फिनिशिंग वाली क्लीनिंग आ गई है। ये देखिए, बिल्कुल कॉलिन की कोई ज़रूरत नहीं है इसे क्लीन करने के लिए। आप देख सकते हैं, जब भी आपका फ्रिज थोड़ा गंदा हो तो आप उसे बेकिंग पाउडर वाले पानी में फट से कपड़ा भिगोइए और पोंछ लीजिए। ये देखिए, बिल्कुल मिरर फिनिशिंग वाली क्लीनिंग आएगी आपको, आप देख सकते हैं। और उसके बाद हम सूखे कपड़े से इसे पोंछ लेंगे, जिससे कि जो भी गीलापन रह गया हो वो सब सूख जाएगा और हमारा फ्रिज जल्दी ही ड्राई हो जाएगा।
तो इसे हम पोंछ लेते हैं। इसके तीनों साइड में हमें पोंछना ज़रूरी है गाइस गीले कपड़े से, बट फ्रिज के पीछे वाली साइड में आप कभी भी गीला कपड़ा यूज़ नहीं करना है, आपको उसे सूखे कपड़े से ही पोंछना है। तो ये देखिए हमारी मिरर फिनिशिंग आई हुई है, कितनी अच्छी आई हुई, एकदम बिल्कुल क्लीन हो गया है। और अब हम सूखे कपड़े से पोंछ लेते हैं इसे। तो ये देखिए गाइस, मैंने फ्रिज को सूखे कपड़े से पोंछ लिया है और ये हमारा फ्रिज कितना क्लीन हो गया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिरर फिनिशिंग वाली क्लीनिंग आ गई है, बिल्कुल नया दिख रहा है। आपने देखा कितना ही हमने सस्ती चीज़ों का यूज़ करके, बहुत ही कम चीज़ों का यूज़ करके फटाफट से हमारा फ्रिज क्लीन हो गया है। और फ्रिज को क्लीन करने के लिए आपको 1 घंटे का समय तो लगता ही है, क्योंकि सारी चीज़ों को निकालना और उसे फिर से स्टोर करना, वो सब चीज़ों में हमें टाइम जाता है। तो आप बेकिंग पाउडर का यूज़ करके अपना टाइम बचा सकते हैं, उसे फ्रिज में जल्दी ही आपको क्लीनिंग मिल जाएगी और आप इसे फ्रिज को वापस से स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको बताऊंगी कि हमें फ्रिज में और क्या क्या चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। मैंने फ्रिज को अच्छी तरीके से लगा लिया है सारे स्टैंड को। तो मैं आलू, प्याज, लहसुन ये सब चीज़ें बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। संतरे और नींबू जैसे कि गर्मी वाले फल होते हैं, उन्हें भी आप फ्रिज में स्टोर ना करें। तरबूज, खरबूज ये सब भी आप स्टोर ना करें। ऑयल हो गया, हनी हो गया। तो सोया सॉस को भी हमें फ्रिज में नहीं रखना होता है, क्योंकि उसमें जो केमिकल कॉम्पोजिशन होता है उसकी वजह से वो गर्मी में भी रह सकता है। तो सबसे मेन बात मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमारा जो डीफ्रॉस्ट बटन है उसे हम सप्ताह में 3 बार डीफ्रॉस्ट जरूर करना है गाइस, जिससे कि हमारा फ्रिज अच्छी तरीके से वर्क करता है। और इसे डीफ्रॉस्ट जरूर करें। और हमारा जो ये लाइट सिस्टम है इसे आप जरूर चेक करें। जब भी आपका लाइट सिस्टम नहीं जले तो आप जल्दी से जो भी इसमें बल्ब हो उसे ज़रूर लगाइए। तो ये देखिए हमारा फ्रिज अच्छी तरीके से क्लीन हो गया है। और मैंने आपको बता दिया कि हमें फ्रिज में कौन सी चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। आपको बादाम, अखरोट और ड्राई फ्रूट जैसी चीज़ें हैं तो उसे आप कंटेनर में भर के स्टोर कर सकते हैं, जिससे वो लंबे टाइम तक चल सकता है। केले जैसी चीज़ें हैं उसे फ्रिज में नहीं रखनी चाहिए, लेकिन अगर आप उन्हें लंबे टाइम तक रखना चाहते हैं तो आप केले को कांच के जार में बंद करके रखें, जिससे कि उसके छिलके जो हैं वो काले नहीं पड़ेंगे। अगर ब्रेड को आप रखना चाहते हैं तो ब्रेड को आप प्लास्टिक में रैप करके ही रखें, तभी वो लंबे समय तक टिक पाएगा। वैसे तो ब्रेड का सिर्फ 1 दिन का ही लाइफ टाइम रहता है। तो फ्रिज के सबसे पहली वाली लेयर में आप डेयरी प्रोडक्ट रख सकते हैं, सैलेड रख सकते हैं, बट ध्यान रखिए कि सैलेड को कभी भी कट करके नहीं रखना है। कोई भी फ्रूट हो गया या फिर कोई भी सब्जी हो गई, आपको उसे कट करके नहीं रखना है। तरबूज, खरबूज ऐसे हो गए, उन्हें भी आपको कट करके नहीं रखना है। इससे उसमें एंटीऑक्सीडेंट जो होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। और अगर आप सब्जियों और फलों को स्टोर कर रहे हैं, आप नीचे वाली जो बास्केट है उसमें फलों और सब्जियों को स्टोर करते होंगे, तो जब भी आप स्टोर करें तो उसे अच्छी तरीके से धो के सुखा लें, तभी आप उन्हें स्टोर करें। इससे हमारी सब्जियां और जो भी फ्रूट्स हैं वो लंबे टाइम तक टिक पाती हैं। और ये ध्यान रखें, जब भी हमारी फल और सब्जियां खराब हो रही हों तो उन्हें निकाल दें। अगर जब भी कुछ भी खाना गिर जाता है तो उन्हें तुरंत साफ कर ले गाइस। और कभी भी खाने को गरम गरम ही फ्रिज में ना रखें, इससे हमारा खाना खराब हो जाता है। उसे पहले रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर ले, तभी आप स्टोर करें। और फ्रिज के साइड वाली डोर में जहाँ पे हम इस थ्रो में आप पानी रख सकते हैं, जूस रख सकते हैं। और उसके बाद आप इस यूटिलिटी बास्केट्स में आप अपने मेकअप से रिलेटेड सामान रख सकते हैं, नेल पेंट, लिपस्टिक, इससे वो लंबे टाइम तक टिक पाते हैं। आप हमेशा कैसी लगी आप सबको हमारी ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा, और लाइक का बटन दबा के हमें सपोर्ट जरूर करिएगा गाइस, और बेल आइकन को हिट करिएगा, जिससे कि आने वाले सारे अपडेट्स आप सबको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं अगली एक नई वीडियो के साथ, एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। बाय बाय एंड टेक केयर।